क्या आप जानते हैं ईरान का कौमी परिंदा कोई बड़ा उकाब या शाहीन नहीं बल्कि एक छोटा सा मगर जादुई आवाज वाला परिंदा है जिसे दुनिया नाइटिंगेल के नाम से जानती है। नाइटिंगेल की सबसे हैरानकुन बात है इसकी मेलोडिक आवाज। रात के वक्त इसकी आवाज पूरे जंगल में ऐसे गूंजती है जैसे कोई गुलूकार लाइव कॉन्सर्ट कर रहा हो। ईरान में इसे इश्क, मोहब्बत और खूबसूरती की अलामत समझा जाता है और इसीलिए ये ईरान का ऑफिशियल कौमी परिंदा है। ये परिंदा ज्यादातर बहार के मौसम में गाता है और इसकी आवाज इतनी प्यारी होती है कि सदियों से फारसी शायरी में इसका जिक्र मिलता है। अगर आपको ये छोटा सा गुलूकार पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मजीद अमेजिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।